हाय गाइस, वेलकम बैक। आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आईफोन 7 के हम लो साउंड इशू को कैसे फिक्स कर सकते हैं। अगर आप सभी भी आईफोन 7 को 2024 में यूज़ कर रहे हो एज ए प्राइमरी डिवाइस, अगर आपको ये इशू देखने को मिलता है कि आपके जो स्पीकर्स हैं वो आपको प्रॉपरली साउंड नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप उन साउंड इश्यूज़ को कैसे फिक्स कर सकते हो। आपको इस वीडियो में मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो हैं वो शेयर करने वाला हूं, जिसके साथ आप इजीली अपने आईफोन 7 पे लो साउंड इशू को फिक्स कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं गाइज आज की इस वीडियो को। सबसे पहले तो आपको सेटिंग्स को ओपन करना है और यहाँ से आपको देखने को मिलेगा साउंड एंड हैप्टिक्स का ऑप्शन। मेक श्योर रखें कि आपकी जो रिंगटोन अलर्ट्स की साउंड है वो फुल होनी चाहिए। कई बार अगर ये जो साउंड है आपकी थोड़ी सी भी कम होगी तो आपकी जो भी इनकमिंग कॉल्स या मैसेजेस जो भी रिसीव होंगे उनके ठीक तरीके से आपको साउंड नहीं सुनने को मिलने वाली है अपने आईफोन्स के ऊपर। इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट साउंड से रिलेटेड एक सेटिंग है, इसको आपने फुल करके रखना है। तभी आपके डिवाइस में जो अलर्ट्स आती हैं, जो आपके डिवाइस में इनकमिंग कॉल्स आती हैं, वो आपको पूरी साउंड पे देखने को मिलने वाली हैं। सो गाइज़, उसके बाद आपको यहाँ पर म्यूज़िक एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये है आपकी म्यूज़िक की एप्लीकेशन और यहाँ से आपको EQ को लेट नाइट के ऊपर सेट कर देना है। इसके साथ आपके जो आईफोन की साउंड है वो 20% और भी ज़्यादा लाउड हो जाती है जब आप कोई भी म्यूज़िक सुनते हो, अपने आईफोन के ऊपर प्ले करते हो। चाहे वो आप अपने म्यूज़िक ऐप में से प्ले करो, चाहे आप अपनी यूट्यूब की एप्लीकेशन से प्ले करो, इसके साथ आपके जो म्यूज़िक की साउंड है वो भी 20% इंक्रीज़ हो जाती है जितनी आपके आईफोन पे होती है। सो गाइस, उसके बाद आपको यहाँ से अपने सफारी ब्राउज़र को ओपन करना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है फिक्स माई स्पीकर। जैसे यहाँ पर फिक्स माई स्पीकर टाइप करोगे, आपको यहाँ पर गो बटन के ऊपर टैप करना है और यहाँ से आपको फिक्स माई स्पीकर के ऊपर टैप कर देना है। तो गाइज़, ये जो फीचर है क्या करता है, अगर आपके डिवाइस में कई बार वाटर ड्रॉप्स चली गई हैं जिसके साथ आपके जो स्पीकर्स हैं वो ब्लॉक हो चुके हैं या कहीं डस्ट पार्टिकल्स यहाँ पर एंटर हो चुके हैं आपके स्पीकर्स में, तो आप उनको क्लीन कर सकते हो। सिंपली आपको इस बटन के ऊपर टैप करना है। ये जो साउंड है काफ़ी ज़्यादा प्रेशर से निकल कर आती है आपके, जो ये आपको साउंड बार देखने को मिल रही है, यहाँ पर आपको इस बटन के ऊपर टैप करना है। तो गाइज़, कुछ इस तरीके से ये जो साउंड है काफ़ी ज़्यादा प्रेशर से निकलती है ताकि आपके जो स्पीकर्स हैं वो पूरे के पूरे अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएं। अगर उसमें कोई भी वाटर ड्रॉप हो या कोई डस्ट पार्टिकल हो, इस तरीके से आप अपने लो साउंड के इश्यूज़ को फिक्स कर सकते हो। लास्ट वाला जो मेथड है वो आपको यूज़ ज़रूर करना है, जिसके साथ आप इजीली अपने इन टिप्स को फॉलो करके अपने आईफोन के लो साउंड इशू को फिक्स कर सकते हो अपने आईफोन 7 के ऊपर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।